हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारे नए वीडियो में। देखिए आज हमारे पास साथ में 755 नोबो DI महिंद्रा का टॉप मॉडल सबसे जानदार ट्रैक्टर है। देखिए इसका लुक कितना प्यारा आ रहा है। और देखिए इधर महिंद्रा टेक प्लस का 475 DI जो है 44 HP में आता है, 6 साल वारंटी के साथ में। ये देखिए भूमिपुत्रा 265 35 HP। ये देखिए 405 DI टेक प्लस का 40 HP के साथ में आता है, 6 साल वारंटी के साथ। ये देखिए TU 39 HP का। ये ट्रैक्टर को आप लेके हार में भी उपकरण कर सकते हैं और ट्रॉली में भी कर सकते हैं। अगर हार के लिए केवल लेना है तो ये गाड़ी आपको मस्त रहेगा हार के लिए।